हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल आरिफ अकेडमी। आई एम सदफ काजी। हम महा टीटी के इम्पोर्टेंट टॉपिक देख रहे हैं। आज का टॉपिक है हमारा साउंड्स ऑफ एनिमल्स। है छोटा सा टॉपिक, बट इस पे हर साल क्वेश्चन आता ही है महा टीटी में, और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी ये बहुत यूजफुल है। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट है हमारा लायन। लायन की साउंड कैसा होता है? रोर करता है लायन। एलिफेंट ट्रम्पेट, एप्स गिबर, बैट स्क्रीच, बियर्स ग्राउल्स, बीज हम या बज। ओके, कैमल ग्रंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके साउंड्स को आप 2-3 बार रीड कीजिए, आपको लर्न हो जाएंगे। नेक्स्ट है कैट्स। कैट्स का है साउंड म्यू, पर या म्यू। ठीक है। चिकन है क्लक, कैकल। कॉक्स या रूस्टर्स जो रहते हैं वो क्रो करते हैं। ठीक है। क्रिकेट्स चर्प, डियर्स बेल, डॉग्स बार्क्स, डॉल्फिन्स क्लिक, डोंकीज ब्रेज या ही हॉ उनका साउंड होता है। डव्स कू, डक क्वैक, ईगल स्क्रीम, फॉक्सेस बार्क या येल्प, जिराफ ब्लीड्स, गोट्स ऑल्सो ब्लीड्स, geese cackle quack, grasshoppers chirps, hamster hares mice। ठीक है, ये सारे squeak साउंड क्रिएट करते हैं। नाइटिंगेल सिंग अ सॉन्ग और वे, हॉर्सेस नी या स्नॉट, विनी। ये सारे साउंड्स हॉर्सेस के हैं। हाइनास लाफ या स्क्रीम, जेकॉल्स हाउल, काउ कैटल बुल मू या बेलो। ये दो साउंड्स काउ कैटल और बुल से रिलेटेड है। लैम्स ब्लीड्स, लार्क सिंग वॉबल, मंकी चैटर वूप स्क्रीच। ये सारे साउंड्स मंकीज क्रिएट करते हैं। आउल हूट, पैरेट स्टॉक स्क्रीच या स्क्वैक, पिकॉक snakes hiss, sheep bleats, wolves howl, cry, yell, vultures scream, zebras whinny, frogs croak, ribbit, peacock scream. So hope you like this video. This information बहुत important है। डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है कि कौन सा एनिमल या बर्ड कौन सा साउंड प्रोड्यूस करते हैं। ओके, so hope you like this video. Thanks for watching. Please like and subscribe our channel, share with your friends.